तो ट्रैवलिंग दरमियान वैकेशन में हम ट्रैवल करते हैं तो सर्दी जुकाम आम बात हो जाती है, कफ हो जाते हैं, छोटे छोटे बच्चों में कई बार इमरजेंसी आ जाती है, बच्चों की इम्यूनिटी कम हो जाती है और बहुत सारे एंटीबायोटिक देने से भी ठीक नहीं होता है। तो ऐसी कंडीशन में आप एकोनेट है, इपिकेनम है, पल्सेटिला है और आप काली कार्प का भी उपयोग कर सकते हैं, नेट्रोसल का भी उपयोग कर सकते हैं। तो बच्चों की जो एलर्जिक ब्रोंकाइटिस रहता है वो दूर हो जाएगा और आपका ट्रैवलिंग टाइम अच्छा जाएगा।